मेरा नाम नरेश है। मैं आया था कंपनी में गाड़ी देने के लिए। मेरे को डैशबोर्ड गया था, डैशबोर्ड बनाने के लिए लिया था। डैशबोर्ड बहुत अच्छा लग रहा था मेरे को, इतना अच्छा लग रहा है। सर को भी अच्छा लग रहा था, मेरे को भी बहुत अच्छा लगा है।